तेज न होने की वजह से रोटी भी ढंग से नहीं खा पाते हैं। दीदी बहुत गर्मी लग रही है, नींद नहीं आ रही है मुझे। मोनू गर्मी तो मुझे भी लग रही है। क्या हुआ तुम दोनों को? वैसे ही गर्मी की वजह से मुझे नींद नहीं आ रही है, ऊपर से तुम दोनों हो की। वो क्या करे, गर्मी की वजह से हमें भी नींद नहीं आ रही है, ऊपर से गुमोरी और मच्छर। बाबा आप पंखा कब लेकर आओगे? अब इस गर्मी में पंखे के बिना और नहीं रहा जाता। देखो ना हमारे हाथों पर कैसे गुमोरी हो गई है। मोनू बेटा, जब बाबा के पास पैसे आ जाएंगे तो वो जरूर पंखा लेकर आएंगे। अपने दोनों बच्चों को गर्मी से इस कदर परेशान होता देख समीक्षा रात भर अपने दोनों बच्चों को पंखा करती रहती है। गर्मी